आज का जितना बुरा दिन था ना, कसम से आज तक इतना बुरा दिन कभी नहीं मेरा गया होगा। मतलब इतना गुस्सा आ रहा है ना, इतना गुस्सा जिसकी कोई हद नहीं। एक्स्ट्रा एफर्ट करो ना, जिस दिन भी एक्स्ट्रा एफर्ट करो उस दिन ऐसा ही होता है। मतलब इतनी ज़ोर से, इतनी तेज़, इतनी देर से यहाँ पे शोर था। जैसे ही वो शोर ख़त्म हुआ, साइड में ट्रैक्टर से कोई काम कर रहा है। मतलब इतना मनूस, जिसे दिन कहते हैं ना, मनूस दिन, आज वो था। सारे रिकॉर्ड तोड़ रखे हैं आज के मनुष्यत के दिन में। इतनी मैं तंग हो गई हूँ ना कि लिटरली मुझे ये सब शब्द ना यूज़ करने पड़ रहे हैं। इतनी अच्छी क्वालिटी टेक्सचर्स की, मतलब इतना अंधेरा नहीं हुआ। ये टेक्सचर में असलियत में देखो ना, इतना सुंदर लग रहा है सब कुछ। और देखो अब शोर देख लो आप। मतलब आज तो मैं इतनी तंग हुई हूँ ना अंदर से ना, मेरे को इतना, बस क्या ही बता दूँ मैं। जिस दिन एक्स्ट्रा एफर्ट करके, एक्स्ट्रा सोच के या जल्दी आ जाओ ना, उस दिन यही होता है। वरना आने को तो 1 घंटे में भी 4 वीडियोस रिकॉर्ड कर लेती हूँ मैंने सोचा 4 घंटे तो छत पे मिल ही जाएंगे। 4 से 8 काम कूम करके अपना बढ़िया से जाऊँगी। इतना गुस्सा आ रहा है क्योंकि पता है हम ना, इतना टाइम लगता है हमें बैक टू नॉर्मल होने में, इतना ज़्यादा। अब मेरा मन पता है क्या कर रहा है, मैं नीचे जाऊँ, फिर पता है मेरी मेहनत ख़राब हो जाएगी सारा। मैं अब मुझे नहाना पड़ेगा और कुछ वीडियो सब कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। जिस प्रैक्टिस से मैं आई थी वो हुआ ही नहीं। आपको मैं कैसे समझा दूँ, मुझे खुद समझ नहीं आ रहा। क्योंकि इतना मेरे को आज विल्ला लगा है ना अपनी छत पे। मैं सोची थी कोई बात नहीं, होता है, व्लॉग में सब डिस्कस नहीं करूँगी। आप लोगों को भी थोड़ी पॉजिटिविटी चाहिए होगी, अच्छा चाहिए होगा। मैं आप लोगों को भी ऐसे परेशान नहीं करती, क्योंकि कुछ लोग मुझसे इतना ज़्यादा रिलेट करते हैं ना, इतनी ज़्यादा मेरी प्रॉब्लम समझते हैं कि वो खुद परेशान होने लग जाते हैं। तो बस उन लोगों के लिए मैं ये सब सोच रही थी। क्या ही बताऊँ यार, आज तो एक जगह शोर ख़त्म हुआ तो दूसरी जगह शुरू, लिटरली। अब तो मुझे ना ट्रैफिक के शोर से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वरना थोड़ा बहुत भी ट्रैफिक हो रहा होता है ना, मैं इतना बोलती हूँ इतना ट्रैफिक था, इतना ट्रैफिक था। अब तो घर के पास में ही जब इतना शोर है तो मैं क्या ही किसी और को कह दूँ। ये हद ही हो गई। जितना मैं सोच रही हूँ क्लीन अप कर लूँ, उतना ही मेरे दिमाग ना, देख लो शोर देख लो। इसका भी कोई ढंग का कलर वलर कुछ नहीं आ रहा। ये टेक्सचर इतने सुंदर लग रहे हैं ना, जो मेरी आप आँखों से देखोगे। अब इतनी लेट हो चुके हैं, वैसे टाइम कुछ नहीं हुआ अभी, 5 कुछ 15 20 ऐसे कुछ हो रहे होंगे, ठीक है। और इसका टेक्सचर का कलर देख लो कितना डल, देख लो। मैं तो सुबह ही करूँगी जो करूँगी। अब क्लीन अप करके चली जाती हूँ बस, मैं तो थक चुकी हूँ। मेरा फेवरेट टेक्सचर। सुबह आती हूँ या नहीं आती, ये मेरे मूड पे डिपेंड करेगा। अच्छी खासी सफाई हो रखी थी इस टेक्सचर की, कर दिया मैंने बेड़ा गर्क। ओके बाय।